हाँ गाइस देख सकते हैं यहाँ में पूरा मौसम ख़राब हो रहा है। अभी बारिश दे रहा है। यहाँ का नज़ारा वो उस पार रोड है, यहाँ का इस तरह व्यू है। वाह, चारों तरफ से अभी मौसम ख़राब होने जा रहा है। हम लोग आया है ये गांव से। देखिए इतना मज़ा व्यू है। और वो दिखाई दे रहा है खम्बला एक लाट। कैमरा में